गुड मॉर्निंग ओडिशा। आज दिन में मुझे आसी राज्य तथा देश विदेश 30 गुरुत्वपूर्ण खबर। तेज डेरी नक भिडटी को शेष पर्यंत देखु। नुआपड़ा जिला माओवादी उपद्रव सुनाबेड़ा अभयारण्य अंचल में सोमवार पोलिंग पार्टी भोट ग्रहण शेष कर स्वतंत्र हेलिकप्टर जोगे अपराह्न फेरी आसी। अभयारण्य भितर 5टी पोलिंग बूथ सुनाबेड़ा, गातीबेड़ा, देवसिल, सोसेंग, जामगाँव में भोट ग्रहण होता। अपराह्न 4टार भोट ग्रहण शेष पर पोलिंग पार्टी स्वतंत्र हेलिकप्टर जोगे खरियाड़ स्थित गौतमा उड़ाजाहाज पड़िया 5टार पहुंची। ओडिशा गस्तर आसवे कांग्रेस नेता राहुल गांधी और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे। 15 तारिख में राहुल बलांगीर सभा कार्यक्रम रही बेले 16 तारिख में कंधमाल सभार जोगदेवे खड़गे। एने ओडिशा कांग्रेस प्रभारी अजय कुमार सूचना देते। सेहीपरि मंगलवार जयराम रमेश भुवनेश्वर प्रेसमिट करेंगे। देश में निर्वाचन चली बेले स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह एक बड़ भविष्यवाणी करिसेंती। 17टी लोकसभा आसन जितबू और पूर्ण संख्या गरिष्ठता सहित ओडिशा रे सरकार गठन करिबो। खराब प्रशासन जोगु ओडिशार लोक माने असुविधार पड़िछंती। लोकंकु राम मंदिरर प्राण प्रतिष्ठा समारोह रे जोग देबाकू बारण करा जायछि। सेथिपई जनसाधारण एथर परिवर्तन करबाकू जाउछंती। आसंता सप्ताह पुणी बीजेपी टॉप 3 लीडर ओडिशा गस्त। 15 रे अमित शाह, 17 रे जेपी नड्डा, 20 रे प्रधानमंत्री मोदी। 3 नेता 3टी लेखाएं लोकसभा क्षेत्र में प्रचार करेंगे। मुख्यमंत्री लड़ुवा 2 सीट्रे 2 हेवीवेट शाह और नड्डा करेंगे समावेश। हिंजिली अमित शाह, कंटाबांजी समावेश जोगदेवे राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा। 15 रे अमित शाह ओडिशा गस्तर आसी हिंजिली सहित राउरकेला और गंजाम सोरडा जनसभा करेंगे। तातीरू मिलिबो मुक्ति। एथर आगुआ आसवाक जाउछि मौसुमी। सूचना मुताबक आसंता 21 तारिख बेलू फ्लोट ब्लेयर निकट दक्षिण संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हेब। या फल 23 तारिख में मौसुमी उत्तर अंडमान छुईब बोली पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्र नाथ पशुपालक कहते। से कहते स्वाभाविक भाव मे 22 तारिख में मौसुमी अंडमान छुईब। नूडल्स खाइबा परे चलीगला जीवन। उत्तर प्रदेश पीलीभीत घटी एभली घटना। गोटे परिवार 6 जन लोक नूडल्स खाइबा परे असुस्थ हो पड़ता बेले डाक्तरखाना चिकित्सा समय जड़े 12 वर्ष शिशुर मृत्यु घटी। कुआଯାଉଛି फूड पॉइजनिंग कारणरू परिवार सदस्य असुस्थ हो पड़ते। तेबे खाद्य विभाग अधिकारी माने एही दाबी को अस्वीकार करिसेंती। मुख्यमंत्री बासभवन भितर दिल्ली पुलिस पीसीआर को कॉल करा जायतिला। कॉल करिथिबा व्यक्ति निजको स्वाति मालीवाल बोली कहिथिले। मुख्यमंत्री बासभवन रे तांको पीए केजरीवाल निर्देश रे स्वाति को माड़ मारिथिबा नै से अभियोग करिबारु पुलिस तुरंत बासभवन रे पहुंचीथिला। हेले सेटारे स्वाति मिली नथिले। भारतर प्रथम एआई टूल लॉन्च हो जाइछि। 3AI होल्डिंग लिमिटेड एवं सीरियल मीडिया लैब इंडिया तरफ भारतर प्रथम स्वदेशी एआई आधारित जेनेरेटिव एआई टूल हनुमान लॉन्च हो जाइछि। गत फेब्रुआरी 21 तारिख में मुंबई एक इवेंट रे याकू शोकेस करा जायतिला। भारतर प्रथम देशी जेनेरेटिव एआई प्लेटफॉर्म हनुमान ने देशर 12टी भाषा सहित पृथ्वीर मोट 98टी भाषा को ग्रहण करि परिबो। बिजनेस लाइन एक रिपोर्ट अनुसार रिलायंस रिटेलर भेंचर डायग्नोस्टिक सेगमेंट रे निजर उपस्थिति बढ़ाइबा पाई 1000 रु 3000 कोटी टंकार योजना प्रस्तुत करुछि। एक मूल्य कोनोसी डायग्नोस्टिक सर्विस प्रोवाइडर कंपनी अंशदान किणवा उपर खर्च करा जाई परिबो। रिलायंस रिटेलर भेंचर योजना टार्गेट कंपनी रे अधिकांश अंशदान किणवा को योजना करिछि। निर्वाचन में मतदान प्रक्रिया को पुराना कागज बालाट व्यवस्था को फेराई आनिबा एवं भोटर वेरिफाएबल पेपर ऑडिट ट्रेलर जरिया ईवीएम व्यवहार कर दि जाइथिबा भोटर संपूर्ण क्रॉस वेरिफिकेशन दाबी को नहीं आगत मामला संपर्क में एप्रिल 26 तारिख में देइथिबा दायर पुनर्विचार पाई सुप्रीम कोर्ट रे एक रिव्यू बा समीक्षा पिटिशन दाखल करा जाइछि।
लोकसभा निर्वाचन फलाफल को नहीं अस्थिरता और मुद्रास्फीति तथ्य आसवा पूर्व सोमवार सकाळे स्टॉक मार्केट अध घंटा मध्य क्रैश हो जाइतिला। बीएसई तथ्य अनुसार सेंसेक्स 700 पॉइंट अधिक ह्रास पाइथिबा बेले निफ्टी 22,000 पॉइंट को खसी आसी। ए पतन हेतु स्टॉक मार्केट रे 17 कोटी अधिक निवेश अध घंटा मध्य 4.36 लाख कोटी टंका हराइछंती। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार वाराणसी नामांकन दाखल करने को जाउछंती, जोंथिपाई बीजेपी समस्त प्रस्तुति चलाइछि। या पूर्व सोमवार प्रधानमंत्री 6 किलोमीटर लंबा रोड शो अनुष्ठित होता। काशी प्रधानमंत्री मोदी रोड शो पर किन्नर साधुसंतों को एक निमंत्रण पठा जाइतिला। या परे प्रयागराज 150 किन्नर सन्थ एथिरे भाग नेबाकू वाराणसी पहुंची। हैदराबाद एक नुआ घटना सामना को आसी। एटारे बीजेपी टिकेट प्रार्थी होइतिबा माधवी लतांक नाम किछि मुस्लिम महिला थाना अभियोग करिसेंती। माकलेपेट पुलिस स्टेशन ने यह अभियोग अनुसार धारा 171, 186 और 505(1)(c) क्रम लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम धारा 132 क्रम मामला रुजु करा जाइछि। माधवी लतांकर एक वीडियो सोशल मीडिया रे बेस भाइराल हेबारे लागिछि। हरियाणा मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी बीजेपी सरकार 3 जन निर्दलीय विधायक समर्थन प्रत्याहार करने पर एवं हरियाणा रे राजनैतिक अस्थिरता देखा मिली सूचना मुताबक खूब शीघ्र हरियाणा रे सरकार फ्लोर टेस्ट पास करने को विधानसभा स्वतंत्र अधिवेशन डाकिपारे। हरियाणा पूर्वतन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर दाबी करिसेंती हरियाणा विधानसभा रे फ्लोर टेस्ट हेबो। एप्रिल मासरे खुचरा मुद्रास्फीति सामान्य कमी। एप्रिल मासरे मुद्रास्फीति 4.83% रेकर्ड करा जाइछि। मार्च रे यह 4.85% रहितला। मुद्रास्फीति संपर्क में सरकार पक्षर तथ्य जारी करा जाइछि। सीपीआई बास्केटर प्राय अधा अवदान प्राप्त मुद्रास्फीति उपर निर्भर करे। सीपीआई मुद्रास्फीति रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया सबुबले 2 ରୁ 6% रखिबा उपर गुरुत्व दैथाय। बेलासो पूर्व रूस प्रथम प्रधानमंत्री भाव में कार्य कर सारी। या व्यतीत से पूर्व पुटिन अर्थनैतिक प्रसंग में सहकारी रूस फेडरेशन अर्थनैतिक विकास मंत्री, अर्थनीति और अर्थ विभाग निर्देशक समेत अनेक गुरुत्वपूर्ण पदवी में कार्य कर। निकोलाई पाट्रुशेव स्थान में रूस राष्ट्रपति व्लादिमीर पुटिन सर्गेई शोइगु को रूस जातीय सुरक्षा परिषद सचिव भाव नियुक्ति देइछन्ति। राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज़ू निर्देश में 76 भारतीय सेना प्रत्याहार पर मालदीव वर्तमान अपमानित होइछि। भारतीय सेना प्रत्याहार किछि दिन पर प्रतिरक्षा मंत्री घासन मैनन कहते जे भारत दान करिथिबा विमान चलाइबा पई देशर सेना रे पायलट नांती। राष्ट्रपति कार्यालय में आयोजित एक सांबादिक सम्मेलन में घासन स्वीकार करिसेंती। उत्तर कोरिया रे लाल लिपस्टिक उपरे लागिछि बैन। एठाकर सरकार महिला रेड लिपस्टिक लगाइबा उपरे प्रतिबंधक लगाइछन्ति। उत्तर कोरियार शासक किम जोंग उन नेतृत्व में उत्तर कोरिया रे कठोर नियम कानून कार्यकारी होउछि। एठारे लोकप्रिय विश्वव्यापी फैशन ब्रांड एवं मेकअप सामग्री उपरे कड़ा प्रतिबंधक लगा जाइछि। व्यस्तबहुल निर्वाचन ऋतु में भारत ईरान सहित एक चुक्ति करने को प्रस्तुत होइछि। आसंता 10 वर्ष पर चाबाहार बंदर परिचालना उपर भारत दृष्टि देव। चुक्तिनामा स्वाक्षर करने को केंद्र मंत्री सर्बानंद सोनोवाल खूब शीघ्र ईरान गस्त करने को जाउछन्ति। या प्रथम थर पर भारत एक विदेशी बंदर परिचालना दायित्व ग्रहण करिबो। या सहित भारत अफगानिस्तान, मध्य एशिया, यूरोप सहित संयोग करने को सक्षम हेबो। घुषुरीर जेनेटिकाल एडिटेड किडनी ट्रांसप्लांट कराइथिबा विश्वर प्रथम व्यक्ति रिक स्प्लेनमैन ऑपरेशन हेबार मात्र 2 मास मध्य मृत्यु होइछि। गत वर्ष शेष पर्याय किडनी रोग आक्रांत हेबा परे 62 वर्षीय स्प्लेनमैन मासाचुसेट्स मार्च रे जनरल हॉस्पिटल ले किडनी प्रतिरोपण करथिले। तेबे ट्रांसप्लांट जोगु तांकर मृत्यु घटिथिबार कोनोसी सूचना नाही बोली डाक्तरखाना जोर दैछि। पाकिस्तान टेलीकॉम ऑपरेटर माने 5000 कार्ड मध्य 3500 अधिक अणफिलनकर मोबाइल फोन सिम अवरोध बा ब्लॉक करिसेंती। टेलीकॉम ऑपरेटर माने फेडरल रेवेन्यू बोर्ड को यार इनकम टैक्स जनरल ऑर्डर पालन करिवे बोली प्रतिश्रुति दैछंती बोली एक्सप्रेस ट्रिब्यून रिपोर्ट करिछि। एही एकक पदक्षेप 5,06,000
71 ଲୋକଙ୍କୁ 2023 ପାଇଁ ରିଟର୍ନ फाइल କରିବାକୁ ବାଧ୍ୟ କରିଥିଲା। केन्द्रापड़ा सांसद तथा अभिनेता अनुभव महांती कटक जेएमसी कोर्टे हाजर होना तेणु गिरफ कर संभावना अधिक रही। आगुरी व्यक्तिगत कारण दर्शाई वकिलों जरिया से कोर्ट को समय मागिते मात्र पुणी समय मागिबारु कोर्ट आवेदन को खारज करिसेंती। अनुभव को नाँ जारी होईछि जामिन विहीन गिरफ परवाना। तेलुगु टेलीविजन धारावाहिक त्रिनयनी रे तिल्लेतमा भूमिकार अभिनय करथिबा अभिनेत्री पवित्रा जयराम सड़क दुर्घटना मृत्यु घटी। आंध्र प्रदेश मेहबूब नगर निकटरे एक भयंकर कार दुर्घटना अभिनेत्री मृत्यु घटी। पवित्रा कारटी नियंत्रण बाहर को जाए डिवाइडर सहित मुहांमुही धक्का होता। यही समय हैदराबाद वन पार्टी जाउथबा एक बस कार सहित डाहाण पार्श्व मुहांमुही धक्का होता। बेंगालुरुर एम चिन्नास्वामी स्टाडियम रे बॉलीवुड अभिनेत्री अनुष्का शर्मा को देखा मिलता। से स्वामी और भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली को समर्थन करने को आसीथिले। द्वितीय संतान को जन्म देवा पर अभिनेत्री अनुष्का शर्मा को प्रथम थर पर स्टाडियम रे नजर आसीथिले। ए मैच रॉयल चैलेंजर्स बेंगालुरु और दिल्ली कैपिटल्स मध्य चलीथिला। ए मैच रे आरसीबी डीसी को 47 रन परास्त करिछि। सोशल मीडिया सेंसेस उर्फी जावेद पुणी थे चेहरा द्वारा लोकों को चकित करिसेंती। एथर से एमिति किछि करिसेंती जहाको देखि जे केही भी आश्चर्य हेबो। तांका प्रशंसक माने मध्य भाबुचंती से माने बोधुए स्वप्न देखुचंती। उर्फींकर एही नुआ लुक को विश्वास करबा कष्टकर। एथर तांकर अवस्था संपूर्ण बदली जाइछि। वर्तमान से कोनोसी प्रकारर प्लास्टिक सर्जरी करिनांती। या सत्वे से सबुठारु संपूर्ण भिन्न देखा जाउछंती। बॉलीवुड पावर कपल मानक मध्य करीना कपूर और साफिल खान अन्यतम। दुहें परस्पर को प्रेम करिवार कौनसी सुजोग हाथछड़ा करती नहीं। अनेक साक्षात्कार प्रायतः देखा मिले जे उभय तारका परस्पर को खोला खोली प्रशंसा करती। वर्तमान सैफ अली खान और करीना कपूर एक वीडियो सामना को आसी। कैमेरा सामने यह जोड़ी एमती किसी करदेइछंती जोंथिपाई लोके तांको एबे ट्रोल करुछंती। नेदरलैंड 2024 टी20 विश्वकप दल घोषणा करिछि। दल स्कॉट एडवर्ड्स अधिनायक करिछि। आर्यन दत्त एवं बास डिलेडे मध्य दलर एक अंश होइछन्ते। नेदरलैंड चलित थर अभिज्ञ खेलाड़ी तथा युव खेलाड़ी को सुजोग देइछि। हेले ऑलराउंडर रोलोफ वान डेर मरुए एवं कनिन आक्सन को सुजोग देइ नाही। आईपीएल 2024 प्ले-ऑफ मैच 21 आरंभ हो। टूर्नामेंट अंतिम मैच 26 में चेन्नई में खेल। जदि आम पुरस्कार राशि विषय कहवा तेज फाइनाल मैच जितुवा दल को 20 कोटी टंका मिल। प्रथम सीजन तुलन में एथर पुरस्कार राशि वृद्धि कर फाइनाल हारी दल विपुल परिमाण अर्थ पाइब। 13 कोटी टंका प्रदान कर। भारतीय क्रिकेट टीम पूर्वतन अधिनायक तथा देशर सबुठ सफल अधिनायक महेंद्र सिंह धोनी ओरफ माही देशर कोण अनुकोण में लक्षाधिक फैंस रही। विशेषकर चेन्नई में क्रेज पूरा अलग। पूर्व साउथ रे फिल्म स्टार रजनीकांत और खुशबू फैंस मंदिर तैयारी कर सारी। यही तालिकार धोनी भी सामिल हेबे बोली पूर्वतन क्रिकेटर अंबाती रायुडू कहते। चेन्नईर फैंस धोनी भगवान बोली से कहते। बीसीसीआई साधारण संपादक जय शाह टीम इंडिया अधिनायक रोहित शर्मा भारतीय क्रिकेट टीम नुआ किट अनावरण करिसेंती। अहमदाबाद नरेंद्र मोदी स्टाडियम आयोजित कार्यक्रम में आसंता टी20 विश्वकप भारतीय टीम पिंधिबाकु थिबा जर्सी को मध्य लॉन्च करा जायछि। नुआ किट और जर्सी लॉन्च कार्यक्रम वीडियो को बीसीसीआई तार सोशल मीडिया अकाउंट रे पोस्ट करिछि। एभली खबर जानिबा पई हले हम चैनल को लाइक करंतु, कमेंट करंतु, सब्सक्राइब करबा को जमा भी भूलंतु नहीं।